1 সেকেন্ডত চলিব 10টা গুলি ভাৰতে নিৰ্মাণ কৰিব বিশ্বৰ অন্যতম শক্তিশালী ৰাইফল সাৱধান AK-203 কামিং সুন ভাৰতে প্ৰস্তুত কৰিব AK-47ৰ অত্যাধুনিক সংস্কৰণ AK-203 ভাৰত আৰু ৰাছিয়াৰ কোম্পানীয়ে প্ৰস্তুত কৰিব AK-203 उत्तर प्रदेशर अमेठीत राइफल निर्माणर कारखानार शुभारंभनी अब आज इतने वर्षों के इंतजार के बाद अमेठी की ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में दुनिया की सबसे आधुनिक राइफलों में से एक का निर्माण शुरू होने जा रहा है देशर शत्रु सावधान भारतीय सेनार हाथत शीघ्रेই तुली दिया हब शत्रु संहारक AK-203 राइफल बछरी 7,47,000 AK-203 प्रस्तुत हब भारतत सेना अर्धसामरिक बाहिनीक दिया हब AK-203 बर्तमान भारते व्यवहार करि थका AK-47 परिवर्ते पर्यायक्रमे निरापत्ता बाहिनीक प्रदान करा हब मारात्मक AK-203 शत्रुर बुकु कपाबलै AK-203 वैशिष्ट्य यथेष्ट ऑटोमेटिक और सेमी ऑटोमेटिक सिस्टमेरे समृद्ध AK-203 लक्ष्यभेदर क्षेत्र 100% इ सफल 400 मीटर दूर प्राय सम्भव लक्ष्यभेद 1 मिनिटत 600 अर्थात सेकेंडत चलिब 10टा गुली पानी धूली माटी बरफ सकलोते दुर्भेद्य AK-203 AK-47 तुलना और बहु उन्नत AK-203 गैस चेम्बार स्प्रिंग इ प्रचलित इंचास राइफलर तुलनात ओजन कम चुटिও युद्ध क्षेत्र चेम्बार लक सिस्टेम जामर समस्या नाई AK-203 मुठर उपरत AK-47 तृतीय प्रजन्म ख्यात AK-203 भारतीय सैन्य बाहिनी समर क्षेत्र करि तुलिब अधिक दुर्दाন্ত रूपत मेक इन इंडियार आधारत AK-203 शक्तिमंत हब सैन्य सम्प्रति भारतर पैरा कमांडो मार्कोस NSG आदि कमांडोए व्यवहार करे विदेशत निर्मित हेस्लार अथवा कक MP5 दरे उन्नत अस्त्र VVIPर निरापत्तात थका SPG व्यवहार करे बेलजियमत निर्मित FN-F2000 दरे राइफल AK-203 सेना जानु हब NSG SPGर दरे शक्तिशाली विगत अक्टोबरत राशियार राष्ट्रपति व्लादिमिर पुतिन भारतলৈ अहार সময়তে সম্পন্ন হৈছিল এই অত্যাধুনিক অস্ত্ৰ নিৰ্মাণৰ চুক্তি বিশ্বৰ উন্নত দেশেও ভাৰতৰ পৰা কিনিব AK-203 অৰ্থ স্পষ্ট এহাতেৰে শত্ৰু দমন আৰু আনহাতে অৰ্থ উপাৰ্জনৰ দুতৰপীয়া নীতি লৈছে ভাৰতে নিউজ ডেস্ক ৰিপোৰ্ট প্ৰাগ নিউজ